व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप देख सकते हो ये है आरपोरा का बागा रोड, जो कि अभी मैं गया था अभिषेक भाई के फूड कार्ट पे। तो इतना सॉलिड समोसा, वड़ा पाव, कटलेस और जो भी फास्ट फूड का आइटम्स है वो सब मिलेगा आपको 20 रुपये में। सिर्फ एक पीस 20 रुपये में, और एकदम फ्रेश बनाते, गरम बनाते, एकदम जब का जब ही ख़त्म हो जाता है और एकदम ट्राई कर सकते हो। मैं आपको लोकेशन डाल दूँगा गूगल में, तो चेकआउट कर सकते हो आप एक बार से एक बार।